एक 4 बाग। कितने का है? थैंक यू। अब पूरी ट्रेन खाली है, कोई नहीं है। मुश्किल को 4 लोग हैं। टेढ़ी पुलिया से 4 बाग जाना है। 40 रुपये का टोकन है। यहाँ से मैं यात्रा कर रहा हूँ टेढ़ी पुलिया से। तो देखेंगे हम लोग चलेंगे यहाँ से टेढ़ी पुलिया से 4 बाग तक। चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा, ये मीटर लगे हुए हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं। ये हम लोग यहाँ पे रेड लाइट से चल रहे हैं टेढ़ी पुलिया से। और अगला पॉइंट है इंदिरा नगर। इसके बाद गोपनाथ, फिर मेघराज, फिर बादशाह, गुजरात विश्वविद्यालय, केडीसी स्टेडियम, हजरतगंज सचिवालय, और ये मवैया होते हुए पूरा जो है CCS एयरपोर्ट तक जा दिया। मौसम एयरपोर्ट Doors will open on the left. दरवाजे बाएं तरफ खुलेंगे। इंदिरा नगर। कोई नहीं है, पूरा सन्नाटा है। Please stand clear of the doors.
कृपया यहाँ से हम लोग निकल चुके हैं। अगला स्टेशन है भूतनाथ मार्केट। पूरी ट्रेन आपको लास्ट तक दिखेगी। जूम कर देता हूँ, ये देखिए इस तरीके से। Doors will open on the left. दरवाजे बाहर तरफ खुलेंगे। भूतनाथ हम लोग आ चुके हैं। ये देखिए भूतनाथ मार्केट। Tobacco, etc. inside the train or at the stations. कृपया गाड़ियों में और स्टेशनों पर गुटखा, पान, तंबाकू इत्यादि न रखें। Lakeridge Market. Doors will open on the left. दरवाजे बाहर तरफ खुलेंगे। The next station is Badshah Nagar. अगला स्टेशन बादशाह नगर है। यात्री की सुविधा खाली मोबाइल फोन चार्ज। Badshah Nagar. Doors will open on the left. दरवाजे बाहर तरफ खुलेंगे। Badshah Nagar. Stand clear of the doors. सामने से भी मेट्रो आ चुकी है, देख सकते हैं जा रही है। IT College. Doors will open on the left. दरवाजे बाहर तरफ खुलेंगे। IT College. The next station is Vishwavidyalaya. अगला स्टेशन विश्वविद्यालय है। Passengers traveling beyond their destination for which their token is valid shall be liable. यूनिवर्सिटी गाड़ी के फर्श पर न बैठें।
चारबाग आ चुके हैं। यहाँ से अपनी चारबाग का नज़ारा ये देखिए, कितना खूबसूरत आपका चारबाग स्टेशन लग रहा है। और इधर ये छोटी लाइन है, ये आपकी बड़ी लाइन है। चलिए नीचे उतर के हम लोग देखते हैं उसको। ये चारबाग ये चारबाग स्टेशन का नज़ारा है रात का, देख सकते हैं। ये यहाँ पे अंग्रेज़ों के टाइम का ट्रेन का इंजन रखा हुआ है। ये आप देख सकते हैं पूरा चारबाग स्टेशन का नज़ारा, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही शानदार। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अंग्रेज़ों के टाइम का जो है इंजन है जो इस चारबाग की शोभा बढ़ाता है। ये यहाँ का एंटीक पीस है जो अभी भी चारबाग रेलवे स्टेशन के लिए एक, यहाँ से आप देखिए चारबाग स्टेशन की खूबसूरती। चारबाग स्टेशन देखिए कितना खूबसूरत है। अगर आप लोग इसको रात में देखें, आपको रात के व्यू में आपको दिखा रहे हैं कि ये लाइट में कितना खूबसूरत लगता है, बहुत ही खूबसूरत। ये देखिए लाइट इसकी चेंज होती है, ज़बरदस्त। लाइट इसकी चेंज होती है। पिंक देखिए, बिल्कुल पिंक रोशनी में चारबाग स्टेशन, बहुत ही खूबसूरत। ब्लू, वाओ, ऐसा नज़ारा शायद और कहीं आपको देखने में मिलेगा। पूरा स्टेशन इस समय ब्लू हो गया, रेड।